अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या हाल है दोस्तों, ठीक ठाक हैं आप सब, खैरियत से हैं। तो मैंने आपको बताया था कि हमारे घर के साथ जो एक स्कूल है तो उसमें माशाल्लाह बहुत अच्छी पढ़ाई होती है। तो मैं स्कूल के अंदर गया था, कुछ वहाँ से कुछ वीडियोस बनाई हैं तो वो भी आपके साथ शेयर करता हूँ अभी। तो ये देखें, ये मेरे पीछे बिल्कुल सामने देख रहे हैं आप, ये लोगो आपको नज़र आ रहा है, ये दी स्कूल का है। तो यहाँ पर इनके अपने जो बसेस भी हैं अपनी, और साथ में इनका अपने कैरी डब्बा जो होता है वो भी इनके अपने हैं। स्कूल में जो इनकी बच्चों को छोड़ने और लेने के लिए जो ये कन्वेंस इस्तेमाल करते हैं तो भी आपको मतलब यहाँ पर अवेलेबल होती है। यहाँ पर ये देखें, जो पोस्टें आपको नज़र आ रही है ये सारी की सारी सिक्योरिटी गार्ड की हैं। तो ये देखें कितना अच्छा बाहर इन्होंने अपना ये सारा का सारा, जो आपको पीछे मैं आपको दिखाता हूँ बैक कैमरे से, तो ये देखें ये जितना एरिया आपको नज़र आ रहा है ये सारा का सारा यहाँ पर इन्होंने ये सिर्फ़ और सिर्फ बसों के लिए और वैगन इनके लिए छोड़ रखा है। तो ये पौधे भी लगा रखे हैं सारे के सारे। ये देखें, ये बाउंड्री लाइन जो इन्होंने बना रखी है अपनी बाहर वाल, उस पर इन्होंने ये पौधे लगा रखे हैं। ये पोस्टें आपको जो नज़र आ रही हैं ये देखें, स्कूल के जितने भी कॉर्नर हैं सब के ऊपर इन्होंने सिक्योरिटी गार्ड अपने बिठा रखे हैं। सब जितने भी कॉर्नर हैं इनके सब हर जगह पर इनके अपने अपने सिक्योरिटी गार्ड हैं, हर जगह हर साइड पे। तो माशाल्लाह यहाँ पर पढ़ाई भी बहुत अच्छी होती है और यहाँ पर सिक्योरिटी का निज़ाम बहुत अच्छा है। यहाँ पर इन्होंने ये देखें, मैं आपको दिखाता हूँ, पहले मैंने आपको दिखाया था, ये देखें ये इन्होंने फ़िल्टर भी लगा रखा है यहाँ पर पानी वगैरह भरने के लिए। यहाँ पर काफ़ी सारे लोग आते हैं, सुबह शाम आते हैं यहाँ पर पानी भरने के लिए। तो मैं अभी आपको अंदर ले चलता हूँ अपने साथ और आपको जो अंदर का नज़ारा वो भी दिखाता हूँ। बहुत अच्छा नज़ारा है अंदर, जो इन्होंने प्लाट्स वगैरह बना रखे हैं और अंदर बहुत खूबसूरत निज़ाम है। बच्चों के खेलने के लिए भी झूले वगैरह और ये सारा कुछ यहाँ पर इस्तेमाल कर रखा है इन्होंने। तो आप अपने बच्चों को भी यहाँ पर स्कूल के अंदर भेजिए ताकि उनको अच्छी पढ़ाई मिल सके, अच्छा माहौल मिल सके, क्योंकि आपको पता है अच्छे माहौल से ये बच्चा बहुत कुछ सीखता है और अच्छे असातिज़ा की वजह से। तो अगर ये मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।